बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देख रहे हैं नासिर भाई, तंग कर जी रहा जी। है। मली का दाना है, तकरीबन किलो आधा, 3 पाइया का दाना है ये। बिस्मिल्लाह। ये देखें जी राशिद भाई, किलो का दाना है ये, ताज़ा मल्ली जिसे कहते हैं। ये मल्ली का दाना है, तकरीबन 3 पाइया किलो का दाना है माशाल्लाह। शाम का टाइम है और ये शिकार लग चुका है। ये हमें तो काटने लगा था राशिद भाई।